साले यहीं सर तू जब तक पानी तेरा खत्म नहीं होता है। मुझे क्या ब्लेम करती हो, मैं तो बहुत ही ज्यादा हैंडसम हूँ। देखो कैसे अभी लड़की पटा के दिखाता हूँ। यार ये तो बहुत ही सुंदर दिख रही है। अबे यार ये कहाँ से आ गई पीछे। यार चंपा मैं तो अपने भाई के लिए देख रहा था लड़की। यार चंपा फिर से बांध के मत जाओ यार, ये पानी भी तुमने बढ़ा दिया, ये कौन करता है यार। सातवीं फेल कहीं की चुड़ैल की बच्ची। वैसे आपके दोस्त का नाम क्या है, कमेंट बॉक्स में बताओ।